बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने मौजूद नाज़रीन और प्यारे दोस्तों को मैं सीक्रेट शेफ़ की किचन में खुश आमदीद कहता हूँ। आज मैं आपके साथ पेशावर की बहुत ही मशहूर चिकन शनवारी कढ़ाई की रेसिपी को शेयर करूँगा, जिसको मैंने इंतहाई आसान तरीके से बनाया और कम मसाले इसमें इस्तेमाल किए हैं। इस चिकन शनवारी कढ़ाई बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक पैन ले ली, इसमें आधा कप के बराबर ऑयल और 1 खाने के चम्मच के बराबर लहसुन डालकर इसके अंदर मैंने आधा किलो चिकन जो है कढ़ाई कटा हुआ वो डाल दिया है। और इसको आपने इतनी देर तक पकाना है जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। जब इसका कलर सफ़ेद हो जाए और अदरक लहसुन की खुशबू आना शुरू हो जाए, आपने इस चिकन शनवारी कढ़ाई में नमक डाल देना है, जो तकरीबन आधा खाने के चम्मच के बराबर है। आप नमक इसमें शुरू में डालेंगे तो इसी की वजह से इसमें ज़बरदस्त सा टेस्ट आएगा। इस शनवारी कढ़ाई बनाने के लिए मैं ज़्यादा ऑयल का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करूँगा, ना और ज़्यादा ऑयल में इस चिकन को फ्राई करूँगा। ये मेरे पास आधा किलो के बराबर लाल रंग के टमाटर थे, जिनको मैंने 2 हिस्सों में काट कर रख लिया था। और आपने इस तरह इस चिकन के ऊपर इस टमाटरों को लगा लेना है। और इसके बाद आपने इसको थोड़ा सा दम रखने के बाद आपने आधा गिलास के बराबर इसके अंदर पानी डाल लेना है और फिर आपने इसको कवर कर लेना है। और इतनी देर तक कवर करना है जब तक इसको जोश नहीं आ जाता। जब इस तरह जोश आ जाए तो आपने इन टमाटरों के छिलके जो है, टमाटर तकरीबन नरम हो चुके होंगे, 8 से 10 मिनट गुजरने के बाद ये टमाटर बिल्कुल नरम हो चुके हैं। और आपने ये छिलके जो टमाटरों के एक एक करके इसके ऊपर से उतार लेने हैं। बाज़ वीडियो में आपने देखा होगा कि बहुत ज़्यादा ऑयल होता है और ज़्यादा ऑयल में चिकन को फ्राई करके शनवारी चिकन कढ़ाई या मटन कढ़ाई या बीफ कढ़ाई बनाई जाती है, तो जो सेहत के लिए सही नहीं होती। तो मैंने इसलिए इसमें कम ऑयल का इस्तेमाल किया और इसमें पानी डालकर इसको बना रहा हूँ। तो आपने इस तरह तमाम टमाटरों के छिलके जो हैं इसके अंदर से निकाल लेने हैं और आपने इन टमाटरों को मज़ीद पकने देना है जब तक ये बिल्कुल टमाटर जो हैं इसके मैश ही नहीं हो जाते। तो आपने इस तरह जो है टमाटरों को मैश कर लेना है वुडन स्पून के ज़रिए। और इसके बाद आपने इसको हल्की आंच पर मज़ीद रख लेना है और इसको आपने कवर कर लेना है तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए। तो इसके बाद 10-15 मिनट गुजरने के बाद जब आप इसका कवर उठाएंगे तो ये देखें चिकन ने तकरीबन थोड़ा सा ऑयल भी रिलीज़ कर दिया है और जो टमाटर है वो भी तकरीबन मैशी हो चुके हैं और एक अच्छी सी ग्रेवी इसके अंदर बन चुकी है। इसके बाद मैं इसके अंदर जूलियन कटी अदरक जो 1 खाने के चम्मच के बराबर है ये डाल दूंगा। और इसके अंदर मज़ीद जो है ये मेरे पास हरी मिर्चें थी 4 अदद, इनको मैंने इस तरह काट लेना है और दरमियान से इसके 2 हिस्से कर लेने हैं। ये आपने काट कर इस तरह इसके अंदर डाल देनी है और इसको आपने अब फुल आंच पर, यानी आग की हीट जो है आपने तेज़ कर लेनी है और इसको आपने अच्छे से पकाना है ताकि इसकी जो ग्रेवी है थोड़ी सी ड्राई हो जाए और इसमें बहुत ही ज़बरदस्त सा इंशाल्लाह टेस्ट आ जाएगा जब इसकी ग्रेवी थोड़ी सी ड्राई हो जाएगी। तो आपने इस चिकन शनवारी कढ़ाई अगर आपने हेल्थी बनानी है तो इसी तरह आपने इसको बनाना है। इसमें आपने ज़्यादा ऑयल का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना। तो जब ये चिकन तैयार हो जाए तो ये देखें ये लेग पीस जो है चिकन का, इसने जो है ना हड्डी को रिलीज़ कर दी है चिकन की मीट ने। तो ये तैयार हो चुकी है हमारी शनवारी कढ़ाई। इसके बाद इस चिकन कढ़ाई में मैं काली मिर्चें क्रश की हुई जो हैं वो तकरीबन आधा खाने के चम्मच के बराबर हैं, ये डाल लेनी है। आपने इसमें पाउडर का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना, वरना ये जो कढ़ाई है शनवारी कढ़ाई ये थोड़ी सी इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो इसके बाद मैं इसकी प्रेजेंटेशन कर लूँगा। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी ये बनाई हुई रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। प्लीज़ इसके बारे में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह ताला आप सबका आमीन नासिर।